नमस्कार, स्वागत है आप सभी का K2S न्यूज चैनल में। मैं हूं लक्ष्मीकांत शर्मा। आइए नजर डालते हैं आज की ताज़ा खबरों पर। सवाईमाधोपुर जिले के गंगापुर सिटी के दिया कंपटीशन क्लासेज, ब्रदर्स कंपटीशन क्लासेज व ओसवाल मैरिज होम में राज विद्या केंद्र की टीम द्वारा शांति शिक्षा कार्यक्रम के तहत शांति संदेश का आयोजन किया गया। इस अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय शांति वक्ता प्रेम रावत के वीडियोज को टीवी एवं प्रोजेक्टर के माध्यम से सुनाया गया। वीडियोज में प्रेम जी ने जीवन में मानवीय जरूरतों व चाहतों के साथ ही अशांति और अमानवता के कारणों पर विचार व्यक्त किए। उन्होंने जीवन में शांति, सफलता और प्रसन्नता को प्राप्त करने के गुर बताए, जिसका लगभग सैकड़ों लोगों ने भरपूर लाभ उठाया और लिखित में अपने विचार व्यक्त किए। अंत में राजकुमार जैन व विनोद कुमार गौतम ने कार्यक्रम की सराहना की और राज विद्या केंद्र की टीम का आभार व्यक्त किया। आइए देखते हैं कार्यक्रमों की झलकियाँ। मैं बात कर रहा हूं आपकी जरूरतें और आपकी चाहतों की। आप किस चीज के लिए जीते हैं? क्या आप अपने एम्बिशंस के लिए जीते हैं? क्योंकि अगर आप अपनी चाह के लिए जीते हैं तो मैं आपको एक बात बता दूं, आपकी चाह कभी खत्म नहीं होगी। अगर आप सचमुच में रईस बनना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपने हृदय में रईस बनना पड़ेगा। अगर आप वहां दरिद्र रहे तो न जाने कितना भी आपके पास पैसा हो, आप हमेशा ही दरिद्र रहेंगे। और आपका हृदय क्या कह रहा है आपसे? कि शांति लाओ, अपने जीवन में शांति लाओ। फिसले नहीं, प्रयास करें, अपना मन, अपनी भावना मजबूत रखें। प्रेम रावत जी ने शांति जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि है। यदि आदमी को शांति मिल गई लाइफ में तो समझो सब कुछ मिल गया। यार रियलिटी में कहीं भी शांति नहीं मिल पाती है उसको, ठीक है, क्लियर। क्योंकि शांति एक सुकून होता है, इसलिए हर इंसान को शांति की कामना करनी चाहिए। और शांति ऐसे नहीं है कहीं भी जाके कोई पेड़ है, कोई फल फ्रूट है, जाके तोड़ लाओ सब शांति मिल गई। शांति एक स्वयं के मन को कंट्रोल करने की अनुभूति होती है। तो ये कार्यक्रम कैसा लगा प्रेम रावत जी का भी? सर ये कार्यक्रम मेरे को बहुत अच्छा लगा, इससे मुझे बहुत सुकून मिला है। इसको देखकर मैं और किसी को दिखाना चाहूँगा। और आप इस कार्यक्रम को और भी देखना चाहोगे? बिल्कुल सर। शांति के बारे में आपका क्या कहना है? सर शांति के बारे में ये कहना है मेरे को, शांति एक सबसे बड़ी उपलब्धि है ज़िंदगी में। अगर शांति मिल गई सब कुछ मिल जाएगा। ये थी आज की ताज़ा खबरें। ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।